أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى سر کے بالوں کے فقہی احکام کے حوالے سے آج ہماری گفتگو تیسرے مرحلے میں داخل ہو گئی ہے. ارادہ یہی تھا کہ آج یہ گفتگو مکمل ہو جائے لیکن مکمل نہیں ہو سکے گی اور اگلی ایک کلاس اس سلسلے میں اور ہوگی. تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ یہ کتنے اہم فقہی احکام ہیں. ابھی آپ جیسے جیسے گفتگو آگے بڑھے گی اس میں آپ دیکھیں گی کہ عمومی زندگی کے کتنے پیش آنے والے احکام تھے اور عام طور پر خواتین کی بھی ان مسائل کی طرف توجہ نہیں. دیکھیے, سب سے پہلے تو یہ بات عرض کر دی جائے کہ عورت کا جو حجاب ہے, خاص طور پر جو اس کے سر کے بال ہیں, شریعت میں اس کو چھپانا نامحرم سے واجب قرار دیا گیا ہے اور خواتین کو اپنی تمام زینتوں کے اظہار کو قرآن نے منع کیا ہے. وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ, تو نہ صرف یہ کہ حفاظت نظر کا حکم ہے اور اپنی عفت و پاک دامنی کو برقرار رکھنے کا حکم ہے بلکہ اپنی زینتوں کو ظاہر نہ کرنے کا بھی حکم دیا گیا ہے. اور روایت میں آتی ہے کہ حضرت سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسماء بنت امیس سے فرمایا تھا کہ جس طرح لوگ عورتوں کا جنازہ لے کر جاتے ہیں وہ طریقہ مجھے پسند نہیں ہے. لوگ جنازے پر کپڑا ڈال دیتے ہیں جس سے مرنے والے کا جسم نمایاں ہوتا ہے. تو حضرت زہرا کی فرمائش پر حضرت اسماء نے وہ تابوت تیار کیا جو حبشہ میں دیکھ کر آئی تھی. چارپائی منگوا کر کھجور کی لکڑیاں چاروں طرف باندھ کر اس پہ کپڑا ڈالا. یہ تابوت جناب سیدہ کو بہت پسند آیا. اسماء کو جہنم کی آگ سے نجات کی دعا دی. اس تابوت کو دیکھ کر حضرت زہرا ہنس دیں جبکہ آپ نے وفات رسول کے بعد ہنسنا چھوڑ دیا تھا. سیدہ نے فرمایا, تابوت بہت اچھا ہے, اس سے میت کے مرد و عورت ہونے کی پہچان نہیں ہو سکتی. تو حجاب کا اس قدر خیال کہ اپنی انتقال, اپنی شہادت کے وقت بھی اپنے جسم کا اس قدر خیال کہ کہیں اس لحاظ سے بھی بے حجابی نہ ہو جائے کہ جسم کا جو حجم ہے وہ ظاہر ہو جائے. ایک بچی کا میں نے بہت عرصے پہلے کینسر کے سلسلے میں اس کی اپیل آئی تھی اور اس کے لیے کچھ فنڈ ریزنگ وغیرہ ہوئی تھی. حجاب زہرا اس کا نام تھا. تو یہ کتنے سال اس بات کو گزر گئے اب تو مجھے معلوم بھی نہیں کہ وہ بچی پھر اس کے بعد ٹریٹمنٹ ہوا کیا ہوا اس کا, لیکن یہ تصویر میں نے سیو کر کے رکھ لی تھی کہ ایک اتنی جاں بلب ایک بیماری کے اندر گرفتار اور اس نے اپنے مکم جتنی تصاویر تھیں انتہائی, ورنہ عام طور پر ہسپتالوں میں جو اس طرح کے مریض ہوتے ہیں اتنا زیادہ اس کا خیال نہیں رکھتے, لیکن اس بچی نے اس قدر اپنے حجاب کا خیال وہاں رہ کے بھی جو ہے وہ انجام دیا. تو میں نے سوچا کہ کبھی نہ کبھی اس طرح کی مثال آپ کے لوگوں کے سامنے پیش کروں گا. تو یہ اب یہ تصویر کام آئی کہ اس نے اپنے حجاب کا ایک بال کسی جگہ سے ظاہر نہیں ہونے دیا اور ایک مکمل اس کے ساتھ اتنی بیماری میں بھی اس نے اپنے حجاب کی پاسداری کی. اس قدر ہے کہ کبھی کبھی جب رہبر معظم آتے ہیں عوامی اجتماعات کے اندر, کوئی خاتون اپنے بچے کو لے کر ملنے کے لیے آئی تو چاروں طرف سے ظاہر اتنی دھکم پیل ہوئی کہ حضرت رہبر نے جو ہے ہاتھوں سے یعنی آگے بڑھ کر لوگوں کو روک رہے ہیں کہ اس سے کہیں ٹچ نہ ان کا جسم ہو جائے اس خاتون سے لوگوں کا. تو یہ حجاب کی پاسداری, تمام چیزیں ہم اپنی زندگیوں میں اور سیرت کے اندر اس لحاظ سے جاری رکھنی چاہیے. اب بالکل حجاب کے خلاف ایک کیمپین باقاعدہ چلنی شروع ہو گئی. حضرت زینب سلام اللہ علیہ کو شرم و حیا کا کہ شرم و حیا کا سرچشمہ تھی اور سختی کے ساتھ پردے کی پابند تھی. مدینے اور کوفے میں مولا علی کی ظاہری خلافت کے دوران کسی نامحرم کی نگاہ حضرت زینب پہ نہ پڑی تھی. ان کا ایک پڑوسی تھا بشیر ابن حزیم اسدی, کہتا ہے خدا کی قسم میں نے ایسی باعفت اور باحیا عورت کو نہیں دیکھا جو اتنے مستحکم انداز سے عوام سے خطاب کرے. پڑوسی کہتے تھے کہ ہم نے آج تک ایک طویل عرصے وہاں پر رہے ہیں لیکن کبھی ہم نے زینب سلام اللہ علیہ کی آواز تک نہ سنی. اس زمانے بڑے بڑے بند گھر نہیں ہوتے تھے, چھوٹے چھوٹے گھر اور آپس میں دیواریں ملی ہوتی تھیں. ایک بھی آواز, کوئی کھانسی اور چھینکے بھی تو پڑوس میں آواز جاتی ہے. وہ کہہ رہے ہیں میں نے اتنا عرصہ طویل عرصہ گزارا ہے لیکن ان کے گھر سے کسی خاتون کی آواز تک میں نے کبھی نہیں سنی.
हिजाब की पाबंदी। अच्छा, इसी तरह से कशफ हिजाब की एक तहरीक भी ईरान में चली थी, और मोहम्मद रजा खान जो कि शाह ईरान जो था उसका जो है वो बाप था, जो अभी शाह मोहम्मद रजा शाह पहलवी, रजा शाह पहलवी ये बीच इमाम खुमैनी जिसको हटा कर आए थे उसका बाप है रजा खान। इसने 8 जनवरी 1936 को ईरान में कानून पास किया कि कोई भी औरत हिजाब नहीं करेगी, हत्ता कि आइमा के हरम में जाने के लिए जो औरतें जाती थीं इमाम रिजा अलैहिस्सलाम और मासूम कुम सलामुल्लाह अलैहा, उन सब के लिए भी हुक्मनामा जारी हुआ कि जोर जबरदस्ती करके वहीं उनकी चादरें खींच खींच के उतारी जाती थी, और इस कदर वहां पर इस सख्ती के साथ और एक सफाकाना तरीके से इस कानून को इम्प्लीमेंट किया कि जब लोगों ने उसके बाद एहतजाजात किए तो खुद मशहद और तेहरान और मुख्तलिफ जगहों पर 500 अफराद उस में शहीद हुए जिन्होंने एहतजाज किए थे, और इंतहाई सफाकाना तरीके से इसको उसने इम्प्लीमेंट किया शाह ईरान के जो बाप था रजा खान उसने। उसके बाद खैर जो उसका बेटा आया उसके बाद उसने जाहिर अवामी तौर पर एक बहुत नफरत का इजहार इस पर किया जाने लगा, तो उसने पूरा एक वेस्टर्न यानी लगता ही नहीं था कि ये ईरान है बल्कि एक यूरोपियन कंट्री की औरतें सबको बेहिजाब कर दिया था कानून पास करके, और सबसे पहले इसने अपनी घर की औरतों को बेहिजाब करके पार्टीज के अंदर लाना शुरू किया था शाह ईरान के बाप ने रजा खान ने। और यही चीजें जो हैं अब आजकल भी वहां पर हुई, और आपको पता है किस तरीके से वहां पर खासतौर पर फसादात करवाए गए, और इस किस्म की खवातीन ये जाहिर है कि वहां पर उन वो खवातीन के जिन्होंने इनकलाब के सिलसिले में हिजाब के सिलसिले में कुर्बानियां अपनी दी वो उनके भी बहुत मुजाहरे हुए कि हमने क्या इस वजह से इनकलाब हम लेकर आए हैं इस्लामी इनकलाब की इस तरह से ये फिस्क फजूर और ये इन लिबासों के अंदर खवातीन वहां पर फिरें। तो अब देखिए एक बात इसके अंदर और भी है, लोग बहुत से मैं बीच में मोतरजा जुमला आ गया कि लोग ये कहते हैं कि भाई रसूलल्लाह के दौर में तो ऐसी कोई सख्ती नहीं थी, मौला अली के दौर में ऐसी कोई सख्ती नहीं थी। तो देखिए उस जमाने में तो इस तरह की सख्तियां हुआ करती थी कि मौला ने खलीफा सानी के दौर में ही एक नौजवान को देखा जो औरतों को बाजार में खड़ा होकर घूर रहा था, बुरी निगाह डाल रहा था उनके ऊपर, तो मौला गए और एक थप्पड़ उसको मारा। अहले सुन्नत भी उलमा ने अपनी किताबों में लिखा है, वो गया बादशाह खलीफा वक्त के पास और कहा कि देखिए आप मौला अली ने इस तरह से मुझे जो है थप्पड़ मारा है। तो खलीफा सानी ने हजरत उमर ने ये बात उससे कही कि एनुल्ला ने तुझे वो गुनाह करते देखा है और यदुल्ला ने तुझको मारा है, मैं कुछ नहीं कर सकता हूं। दुरूद भेजिए मोहम्मद। तो वो तो इस तरह से सख्ती किया करते थे अगर हिजाब की इस लिहाज से कोई मुखालिफत होती थी, अब कोई बर्दाश्त करेगा इसको कि मसलन बेहिजाबाना कोई निगाह डाल रहा है तो उसके ऊपर मौला तो बाजारे कूफा में कोड़ा लेकर आ जाते थे और बगैर छिलके की मछलियां बेचने वालों को कोड़े मारते जाते थे और कहते जाते थे जुंदे बनी मरवान के बेचने वालों, और फिर कोड़ा मारते थे उनको। तो वो तो इस तरह से इम्प्लीमेंट करते थे। तो दूसरी एक और भी बात देखी, हर जगह का यानी ये हुक्मे इस्लामी के तौर पर निफाज नहीं हुआ है उसका। लोग कहते हैं भाई किस जगह पे लिखा हुआ है कि औरतों को जबरदस्ती पर्दा कराया जाए, ये एक मुमलिकत के कानून के तौर पर जिस तरह बहुत सारी चीजें होती हैं, मसलन यहाँ कितने शॉपिंग मॉल्स वगैरह बने हुए हैं, कोई कर सकता है, कोई आदमी मसलन वहां पे सिर्फ एक निचला लिबास पहनकर जो है मुख्तसर जो है वो पहुंच जाए किसी जगह के भाई मैंने तो सतर पोशी भी की हुई है तो अंदर नहीं दाखिल होने दिया जाएगा, हर जगह का ड्रेस कोड होता है, इस बाजारों में कोई इस तरह से घूमे पुलिस पकड़ के ले जाएगी उसको। तो इसी तरीके से इन चीजों के मफासिद हैं, और वहां कानून पास किया गया कि औरतें जब इस तरह के लिबासों के अंदर निकलती हैं तो नौजवानों पर बुरे असरात इसके होते हैं, तो ये कानून पास किया गया। इस कानून के तौर पर आप दुनिया में कितने ऐसे कानून हैं जो आपको तबीयत पे गिरा गुजरते हैं लेकिन माना जाता है उनको, लेकिन बातिल यहां पर कहता है कि नहीं ये वाला कानून नहीं चलेगा इस जिससे फितना फसाद अखलाकी पैदा हो, और तो ये चाहिए उनको। तो बहरहाल ये लोग आमतौर पर नौजवान भी यहां पर कहने लगे थे भाई इतनी जबरदस्ती करने की क्या जरूरत है, और छोटी सी चीजों का भी आप हैरान होंगे कि जो अहम तरीन वाकयात जिनको पिछले साल जो भी साल गुजरा है उसके वाकयात दिखाए जा रहे थे, तो बड़ा वाकया जो करार दिया गया वो ईरान में उस छोटे से ग्रोह के वो दिखाए गए
टीवियों के ऊपर कि जनाब ये देखिए यहाँ पर हिजाब के खिलाफ जो है लोग जो है मैदानों में निकले हैं आकर और स्ट्रीट्स के ऊपर आए हैं, यानी ये बहुत बड़े वाकये के तौर पर पेश किया गया, हालांकि ये कोई इतना बड़ा वाकया तौर पर नहीं था। खैर अच्छा, अब देखिए कभी भी बेहिजाब ना होने का एक अजीम तरीन फायदा है। आयतुल्ला सैयद बाकर सिस्तानी, सैयद मोहम्मद बाकर सिस्तानी जो आयतुल्ला सिस्तानी के वालिद गिरामी थे, ये मशहद के बहुत बड़े उलमा के अंदर इनका शुमार होता था और खास तौर पे आयतुल्ला बाकर सिस्तानी, इनका जो ये वाकया है, अच्छा इन्हीं आयतुल्ला बाकर सिस्तानी के नाम पर ही इनके आयतुल्ला सिस्तानी ने अपने बेटे का नाम भी रखा है। ये आयतुल्ला बाकर सिस्तानी, इनका नाम भी बाकर सिस्तानी है और आयतुल्ला सिस्तानी ने इनके अपने बाप के नाम पर अपने बेटे का नाम भी रखा। अच्छा ये जो वाकया अभी आपको सुनाने वाला हूं, वैसे वाकया ज्यादातर सुना हुआ है लेकिन थोड़ा सा इसमें और आपको जो है एक दे दी जाए। ये आयतुल्ला सैयद महमूद सिस्तानी जो आयतुल्ला सिस्तानी के भाई थे, इनका इंतकाल काफी अरसे पहले हो गया। आयतुल्ला महमूद सिस्तानी सगे भाई थे आयतुल्ला सिस्तानी, ये कहते हैं कि मुझे ये वाकया बराह रास्त मेरे वालिद आयतुल्ला बाकर सिस्तानी ने सुनाया था। आयतुल्ला बाकर सिस्तानी ने, इन्होंने इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम से, उनकी ज़ियारत के लिए कमल किया था जो कि 40 जुमों तक के लिए करना था और 40 मुख्तलिफ मसाजिद में इसको अंजाम देना था और उसमें ज़ियारत आशूरा पढ़ी जाती थी, ज़ियारत अरबईन पढ़ी जाती थी, एक पूरा कमल था। कह रहे हैं अभी 38वां ही हफ्ता गुजरा था कि मैं मस्जिद में जो है वो इबादत में मसरूफ था तो मैंने देखा कि मस्जिद की खिड़की से बाहर दूर की तरफ एक नूर सा साते हो रहा है। तो कह रहे हैं मैं अपनी नमाज मैंने मुकम्मल की और उसके बाद उस नूर की तलाश, नूर का मजहब तलाश करने के लिए गए कहां से आ रहा है, तो देखा कि वो घर से वो नूर, यानी एक बल्कि घर के बाहर एक जनाजा रखा हुआ था एक औरत का और वहां पर इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम मौजूद थे। कह रहे हैं जब मैं वो गया तो इमाम ज़माना ने मुझे देखते ही कहा कि हमसे मुलाकात के लिए 40 जुमों का अमल करना जरूरी नहीं है बल्कि इस साहिब जनाजा की तरह से दीन पर अगर तुम आमिल हो जाओ इतनी सख्ती के साथ तो हम खुद तुमसे मुलाकात के लिए तुम्हारे घर आएंगे बल्कि तुम्हारे जनाजों में भी आकर शरीक होंगे। तो कहा कि आयतुल्ला बाकर सिस्तानी ने कहा कि मौला इस साहिब जनाजा ने क्या अमल किया था। कहा ये एक औरत है कि रजा खान ने जो शाह ईरान का जो वालिद था रजा शाह पहलवी का, इमाम ने कहा कि रजा खान ने जो कशफे हिजाब और औरतों के ऊपर सब पाबंदी लगाई थी हिजाब पर, तो इस औरत ने कि मेरा हिजाब ना उतार लिया जाए तो 7 साल तक जो है वो घर से बाहर ही नहीं निकली थी। 7 साल तक की औरत घर से बाहर ही नहीं निकली, यहां तक कि इसी दौरान 7वें साल में इसका इंतकाल हो गया। अगर तुम इस तरह इतनी सख्ती के साथ दीन पर आमिल हो जाओ तो तुम्हें हमसे मुलाकात के लिए किसी अमल की जरूरत नहीं होगी बल्कि हम तुमसे खुद मुलाकात के लिए तुम्हारे घर आएंगे बल्कि तुम्हारे जनाजों में भी आकर शरीक होंगे। तो ये वाकया जो है शेफ्तगान इमाम मेहदी जो कि अहमद काजी जाहिदी गुलपायगानी की लिखी किताब है 3 वॉल्यूम के अंदर, इसके अंदर भी यह वाकया मौजूद है आयतुल्ला महमूद सिस्तानी उनके बेटे के हवाले से कि वो कहते हैं मुझे खुद मेरे वालिद ने सुनाया था। और इनायात हजरत मेहदी बा उलमा व तुल्लाब दीनिया ये मोहम्मद रजा बाकी इस्फहानी की किताब है, उसके अंदर भी ये वाकया मौजूद है। और ईरान के कितने ही उलमा टीवी के ऊपर और मुख्तलिफ अगर आप यूट्यूब वगैरह पे भी सर्च करें तो वो भी इस वाकये को मुसलसल बयान करते हैं। ये आगा मुआविनियान है हुज्जतुल इस्लाम मुआविनियान, उन्होंने भी इस वाकये को जो है वो बयान किया है। तो आयतुल्ला बाकर सिस्तानी का जो पूरा वाकया है और किस में इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने किस तरीके से यानी अब अगर कोई शख्स दीन पर सख्ती के साथ आमिल हो जाए या कोई औरत इस तरह से अपने हिजाब की मुकम्मल हिफाजत करे
ये फिर यानी सोच ले कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम ने खुद ये जुमले इरशाद फरमाए कि हम खुद उसके जनाजों में शरीक होते हैं, उससे मुलाकात करते हैं आकर, तो कितनी बड़ी सआदत इस हिजाब की सख्ती के साथ पाबंदी करने से, ये इतनी बड़ी सआदत आपको हासिल होगी कि जब इस दुनिया से जाएंगे तो जिस जनाजे में इमाम खुद शरीक हो जाए उसके मरहूम व मग़फ़ूर और दर्जात आलिया जन्नत के अंदर बुलंद होने में कोई शक व शुबा बाकी नहीं रह जाता। अच्छा, तो वहां पर ये होता था कि जैसे ही कोई शख्स औरत बाहर भी निकलती थी उसका बाकायदा छीना जाता था और उसको जो है वो मारा जाता था, और तो वो इस खौफ से कि ऐसा ना हो कि मेरे हिजाब की खिलाफ वर्जी हो जाए, तो वो उसने घर से निकलना ही बाहर छोड़ दिया था। अब खैर इस किस्म के मामला तो नहीं रहे, लेकिन कम से कम एक औरत अपने मुकम्मल हिजाब की हिफाजत आजकल के दौर में भी इस तरह से कर सकती है, और इमाम का वादा इंशाल्लाह उसके शामिल हाल होगा। और देखिए अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने खुद फरमाया कि राह खुदा में जिहाद करके शहीद होने वाला इससे ज्यादा अजर का हकदार नहीं है जितना उसका अजर है जो इख्तियारत के बावजूद इफ्फत से काम ले और ऐसे पाकदामन इंसान करीब है कि वो मलाइका आसमानी में शुमार हो जाए। यानी इफ्फत और पाकदामनी जो है उससे अपने इख्तियार रखने के बावजूद इंसान जो उसकी खिलाफ वर्जी ना करे, तो ये इस कदर बुलंद मुकाम पे रूहानी तौर पर ले जाता है कि गोया मलाइका आसमानी के मुशाबे हो जाता है। तो ये सब चीजें ऐसी हैं, और यही वजह है कि आयतुल्ला शेख लुत्फुल्ला साफिया गुलपायगानी खवातीन से कहते थे कि खवातीन आपकी ये चादर और आपका हिजाब मेरे इस अमामे से कहीं ज्यादा इज्जत और एहतराम का मुस्तहिक है। तो ये आप इसको मामूली चीज ना समझे, इसकी जितनी सख्ती के साथ आजकल पाबंदी इसकी करनी चाहिए वो करनी चाहिए। और बाकायदा वसीयत जो किया हजरत अमीर ने इमाम हसन अलैहिस्सलाम से, वक्फुफ अलैहिन्ना मिन अबसारहिन्ना बे हिजाब का इयाहुन्ना फइन्ना शिद्दतल हिजाबे अबका अलैहिन्ना। यानी इसमें देखिए शिद्दत हिजाब का तस्कर आया। इमाम ने फरमाया अपने खवातीन को पर्दे में बिठाकर उनकी आंखों को ताक झाक से रोको, क्योंकि पर्दे की सख्ती मर्दों के हक में भी बेहतर है। पर्दों की सख्ती, ये देखिए शिद्दतल हिजाब, शिद्दत यानी हिजाब को शिद्दत के साथ करने का हुक्म है। हल्का फुल्का नहीं कि कभी बाल नजर आ रहे हैं, कभी नजर नहीं आ रहे, कभी मेकअप हो रहा है, कभी बगैर मेकअप के चले गए, कभी भड़कीले लिबास पहन रहे हैं, भड़कीले स्कार्फ पहन रहे हैं, और लिपस्टिक तो अमूमी तौर पर जो है खवातीन घर से बाहर जाते वक्त लगाती हैं। यानी क्या है कि शिद्दत हिजाब का हुक्म है, फकत हल्के फुल्के हिजाब का हुक्म नहीं दिया है। तो बहरहाल ये दिमाग में एतबार से रखना चाहिए कि ये औरतों के हक में भी बेहतर है और शिद्दत इसकी मर्दों के हक में भी बेहतर है। और फिर जो है अच्छा अब आ जाइए कुछ चीजें ऐसी हैं कि जो फिकही अहकाम के हवाले से अब इसको हम शुरू करते हैं। एक मसला देखिए इसके अंदर ये आता है कि बुजुर्ग हजरात सर के बालों पर आकर हाथ फेरते हैं, जैसे कोई भी है खानदान के बुजुर्ग हैं वो आकर सर पर हाथ फेर रहे हैं, तो उसमें भी कुछ जिम्मेदारी तो एक उसमें है कि पहली बात तो ये कि देखिए नामहराम से सर के बालों का हिजाब वाजिब है। अब खानदान के चाहे वो बुजुर्ग नामहराम हो, फूफा हो, खालू हो, कोई और रिश्ते के कोई दादा हो, रिश्ते के कोई नाना हो, तो उनसे भी हिजाब करना वाजिब होता है। और हिजाब के ऊपर, चादर के ऊपर, स्कार्फ के ऊपर अगर वो आपके हाथ फेर रहे हैं तो चलें, उसमें कोई हर्ज नहीं है। अच्छा अब अलबत्ता नामहरम रिश्ते याद रखने चाहिए कि मसलन जो नामहरम है ये साली बहनोई का रिश्ता है, और इसी तरीके से देवर, जेठ, भावज, मोमानी, चची, खालू, जितने भी कजन्स हैं, चचाजाद, मामूजाद, खालाजाद, फूफीजाद, बहन भाई, शौहर के भांजियों भतीजे, सुसर के भाई और खानदान के नामहरम बूढ़े बुजुर्ग अफराद, ये सारे जो हैं ये नामहरम शुमार होते हैं। एक लिस्ट है, तो इन ये कभी भी बुजुर्ग इनमें से हो जाएं और वो आकर हाथ सर के ऊपर लगाने लगे या फेरने लगे, इनसे हिजाब भी वाजिब है और अपने आप को इनसे बचाना भी। ये नहीं कि बुजुर्ग हैं, आ गए हैं, हाथ फेरना ही चाह रहे हैं तो लाजमी जो है वो अब इनकी बेइज्जती हो जाएगी, वरना नहीं, अपनी इफ्फत और हिजाब की सख्ती के साथ आपको पाबंदी करना है। महरम बुजुर्गों से सर के बालों का हिजाब जाहिर ये नहीं, आमतौर पर खवातीन वैसे अब अच्छी चीज है, इसको डिस्करेज नहीं करना चाहिए कि वालिद के सामने सर पे दुपट्टा लिया हुआ है, बड़े भाई के सामने लिया हुआ है, चचा के सामने लिया हुआ, अलबत्ता वाजिब नहीं है। और इसी तरीके से इसी के अंदर मसलन सुसर भी आ जाते हैं, बहुत सी खवातीन सुसर से भी बहुत हैरान होती हैं कि सुसर से क्या हिजाब नहीं। जी हाँ, सुसर से हिजाब नहीं, अलबत्ता बहनोई से सर का हिजाब है। या मसलन सास
जो है सास के लिए जो दामाद है ये भी महरम होता है, उससे भी उसका हिजाब नहीं। यानी खातून से मैं मिल चुका हूं कि जो कि 30 साल से अपने दामाद से मुकम्मल पर्दे करती आ रही थी, ये सोचकर कि दामाद से भी हिजाब करना वाजिब होता है। तो इस लिहाज से ये इन इन रिश्तों का खास तौर पे ख्याल रखना चाहिए। तो नामहरम बुजुर्गों से सर के बालों का हिजाब ये तो जरूरी है। अच्छा, बुजुर्गों का जो सर पर हाथ फेरना है ये हर सूरत में अपने आप को इससे बचाना लाजिम है। पीछे हट जाइए, मना कर दीजिए। अगर अगर बराह रास्त हाथ फेरने, अव्वल तो हिजाब ही वाजिब होगा, लेकिन अगर क्योंकि देखिए रिवायात के अंदर भी मिलता है कि एक मरतबा सादात ने इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम के घर पर दावत, इमाम को अपने घर पर दावत दी, इमाम दावत में तशरीफ ले गए, आपने वहां मौजूद बच्चों के सर पे हाथ फेरा और प्यार किया। इन बच्चों में एक लड़की नंगे सर थी। इमाम ने पूछा इस लड़की की उम्र कितनी है, बताया गया 5 साल। ये सुनकर इमाम ने उसको खुद से दूर कर दिया। 5 साल की बच्ची के सर पर भी इमाम ने हाथ नहीं फेरा। हम लोग बहुत शोर मचाते हैं, 5 साल की बच्ची कितनी छोटी है, आपने लोगों को हमको, या बल्कि बहुत से तो कहते हैं आपने हमें बदमाश समझा हुआ है, मसलन जो जो है बच्ची को भी पास नहीं आने देने। तो बहरहाल इस्लाम के उस लिहाज से कुछ एहतियातात हैं और ये इमाम अपनी सीरत में उसकी तालीम दे रहे हैं। तो बहरहाल इसकी परवाह करनी चाहिए इन चीज़ों को, और राइज करना चाहिए, बच्चों को भी इसकी तालीम देनी चाहिए। अच्छा, एक चीज अब आती है मुमैज बच्चों से सर के बालों का हिजाब करना। मुमैज बच्चे आमतौर पर बच्चे जो कि अभी बालिग नहीं हुए हैं, लेकिन औरत तो मर्द के एतबार से अच्छाई बुराई को वो समझना शुरू हो जाते हैं। और आजकल जितने जो भी है टीवी और मीडिया की वजह से ये उम्र और ज्यादा जल्दी आने लगी है। मुमकिन है एक बच्चा, जाहिर है जो लड़का है वो 15 साल मुकम्मल करके बालिग होता है, लेकिन बहुत इम्कान इस बात का है कि वो 10 साल 11 साल के अंदर ही मुमैज हो जाए, बल्कि इससे भी कम उम्र के अंदर उसका मुमैज होना मुमकिन है। तो मुमैज बच्चों से भी सर के बालों का हिजाब। यहां पर एक पूरी एक नशिस्त, पता नहीं आप में से कितने थे, नए वाला ग्रुप तो नहीं था, नाबालिग लेकिन समझदार मुमैज बच्चों के मुनफरिद फिकही अहकाम पर पूरा एक लेक्चर यहां पर तफसीलन हो चुका है, जिसमें सारे मसाइल जो है वो बताए गए थे। तो मुमैज बच्चा अगर कोई है जो कि 8 साल का है, 10 साल का है, जिसके मुतालिक है कि हाँ ये मुमैज हो गया है, अगर शक है कि ये मुमैज है या मुमैज नहीं है, तो उससे तो फिर तमाम मराजे कहते हैं कि हिजाब वाजिब नहीं है। लेकिन कुछ खानदान के बच्चे होते हैं जिनके मुतालिक इम्कान होता है कि ये मुमैज हो गए हैं, तो आगा सिस्तानी फरमाते हैं कि एहतियात वाजिब की बिना पर ऐसा बच्चा कि जिसके मुतालिक ये हो कि इसके मनफी जज्बात उभर सकते हैं औरत मर्द की उसके हवाले से, तो उसके सामने भी, यानी ये मुमैज हो गया इस लिहाज से, तो उसके सामने भी औरत एहतियात वाजिब की बिना पर हिजाब करके आएगी। आमतौर पर घरों में खवातीन जो है वो इसका ख्याल नहीं रख रही होती, क्योंकि बहुत सारे बच्चे इस तरह से आ रहे होते हैं और सोचते हैं कि अभी तो ये 15 साल का नहीं हुआ, लेकिन वो तो बालिग होने के लिहाज से पर्दे का हुक्म है, लेकिन मुमैज होने के लिहाज से भी एहतियात वाजिब ये है कि उससे भी अपने वैसे ही हिजाब किया जाए जिससे कि नामहरम बालिग शख्स से किया जाता है। और यही तकरीबन मसला जो है रहबर मौजम का भी है। अलबत्ता यहाँ पर आयतुल्ला खुई फरमाते थे कि नहीं, नाम जो मुमैज से हिजाब वाजिब नहीं है, और इसी तरीके से आयतुल्ला शुबैरिय जंजानी भी फरमाते हैं कि मुमैज से हिजाब करना वाजिब नहीं है। अलबत्ता ठीक है एहतियात मुस्तहब है कि किया जाए, लेकिन यह कि वो खवातीन जो कि इस मसले में ज्यादा सख्ती से अगर घबरा जाएं, तो फिर इस मसले में आयतुल्ला शुबैरिय जंजानी की तरफ रुजू करके फिर इनके ऊपर उस लिहाज से हिजाब की पाबंदी वाजिब नहीं रहेगी। तो बहरहाल नाबालिग के एतबार से, मुमैज के एतबार से ये भी एक हुक्म आता है। इसी तरह से नामहरम के सर के टूटे हुए बालों को देखने से मुतालिक जो है फिकही हुक्म क्या है? नामहरम के सर के टूटे हुए बालों को देखने से मुतालिक फिकही हुक्म। अच्छा, अब देखिए आम तौर पर यह होता है घरों में ज्वाइंट फैमिली सिस्टम है, भावाजी भी साथ रह रही हैं, और मसलन कंगा करके गई और उसमें बाल उसके जो है वो उलझे हुए हैं, तो क्या नामहरम उसी में, उसके देवर और जेठ वगैरह भी घर में हैं या कोई और नामहरम वहां पर मौजूद है, तो क्या वो अपनी भाभी के भावज के इन बालों को देख सकता है जो कि कंगे के अंदर हों या कहीं टूटे हुए पड़े हुए हों? ये एक फिकही हुक्म है। देखिए सबसे पहले तो चीज़ है कि अगर शक हो गई टूटा हुआ बाल जो है औरत का है या मर्द का है,
क्योंकि आमतौर पर यानी एक दरमियाना टाइप का बाल है, तो किसी हो सकता है किसी मर्द का ही बाल हो जो लंबे निस्बतन थोड़े बहुत बाल होते हैं किसके, या औरत के जरा निस्बतन छोटे बाल हैं। शक है कि टूटा हुआ बाल औरत का है मर्द का, तो इस सूरत में तो कोई फिकही हुक्म नहीं है, यानी उसको देखने की इजाजत है। इसी तरीके से अगर शक हो कि टूटा हुआ बाल नाबालिग लड़की का है या बालिग नामहरम का, मुमकिन है यानी या तो ये बालिग नामहरम का बाल है या ये नाबालिग लड़की का बाल है, यानी शक अगर इस तरह का हो जाए तो इसके अंदर भी कोई ऐसा फिकही हुक्म नहीं है और उसको भी देखने की इजाजत है। अच्छा, अगर यकीन हो जाए कि नामहरम बाहिजाब औरत का बाल है, तो इस सूरत में इमाम खुमैनी और आयतुल्ला खामेनेई ये फरमाते हैं कि फिर इस सूरत में उस एहतियात वाजिब यह है कि उस नामहरम के टूटे हुए बाल को भी देखना जायज नहीं है। यानी इमाम खुमैनी और रहबर मौजम का फतवा है कि नामहरम के टूटे हुए बाल को देखना जायज, एहतियात वाजिब की बिना पर जायज नहीं। अलबत्त आगा सिस्तानी आयतुल्ला खुई वगैरह एक बात कहते हैं कि नामहरम के टूटे हुए बाल को देखने की इजाजत है। यानी अगर यकीन हो जाए कि नामहरम बाहिजाब औरत का टूटा हुआ बाल है। अच्छा, अगर नामहरम बेहिजाब औरत का टूटा हुआ बाल है जो वैसे ही पर्दा नहीं करती है, तो वो तो बाल जब उसके सर के ऊपर लगा हुआ था, अभी आगे चल के हमने बात करेंगे, तो उसी वक्त उसको देखने की इजाजत थी क्योंकि उसने खुद ही अपने बाल को जाहिर किया हुआ है। उसी का टूटा हुआ बाल पड़ा है तो उसको भी देख सकते हैं। लेकिन मालूम है कि नामहरम बाहिजाब औरत का बाल है, तो एहतियात वाजिब है कि रहबर मौजम की जो जो कोई मुकल्लिद मर्द हो तो वो उस नामहरम औरत का टूटा हुआ बाल नहीं देख सकता, या इमाम खुमैनी का मुकल्लिद हो। अलबत्ता औरत क्योंकि आम हालात में भी मर्द के सर के बाल देख सकती है, तो टूटे हुए बाल भी देख सकती है, तो उसका ये मसला नहीं है। अच्छा, अब क्या नामहरम के टूटे हुए बालों को हाथ लगाया जा सकता है? मसलन उसको भी जो है कंघा करना है, कंघे में बाल लगे हुए हैं मसलन उसकी भावच के, अब वो निकाल के इनको फेंक दे या देखे भी नहीं, चलो मैं वैसे ही अगर कहे कि मैं निकाल के इसे फेंक रहा हूं डस्टबिन में, तो वो उलमा के जो कि नामहरम बाहिजाब औरत के टूटे हुए बालों को देखना को मना करते हैं जैसे रहबर मौजम, तो वो ये कहते हैं कि फिर एहतियात वाजिब है कि इन बालों को भी हाथ लगाने की इजाजत नहीं है। यानी वो कहते हैं कि नामहरम के टूटे हुए बालों को भी हाथ लगाना एहतियात वाजिब के तौर पर जायज नहीं, लेकिन आयतुल्ला सिस्तानी आयतुल्ला खुई वगैरह कहते हैं कि बहरहाल उसको हाथ लगा सकते हैं। अलबत्ता आयतुल्ला सिस्तानी ने यह भी कहा कि बशर्ते कोई मनफी जज्बा उसके अंदर पैदा ना हो। तो लोग भी हैरान होंगे कि भाई मनफी जज्बा बात, जी हाँ, बहुत सारे ऐसे दिमागी मरीज और इस तरह के अफराद होते हैं कि मुमकिन है कि इस तरह की चीजों से भी वो उनके मनफी जज्बात उभरे, तो उन्होंने बहरहाल इसकी शर्त लगाई कि नामहरम के टूटे हुए बालों को अगर हाथ लगाया जाए तो उसमें वैसे कोई हर्ज नहीं, सिवाय इसके कोई मुफसदा उसके अंदर आ जाए, तो इसके अंदर ये एक मसला हुआ। इसी तरह से नामहरम के जिस्म के जुदा शुदा जो आजा होते हैं, हाथ कटा हुआ है कुछ का, किसी जगह मैंने कहीं पढ़ा था ट्रेन में एक आदमी बुरका पोश औरत जो है वो सवार हो गई थी, और तो लोगों को शक हुआ क्योंकि अंदर बुरके से उसके कुछ खून सा निकलता हुआ नजर आ रहा था। जब हम लोगों ने पकड़ा और हटा के देखा तो मालूम चला कि कोई एक आदमी है जो कि किसी औरत का हाथ ही काट के ले आया, जो सोने की चूड़ियां थी और उसको शायद मौका नहीं मिला है, और इस तरह से एक जमाने में अखबार के अंदर ही आया था। तो अब जो है इस तरह का हाथ ही पूरा कटा हुआ है, तो जिस्म के इस तरह के आजा जो है, तो आयतुल्ला सिस्तानी फरमाते हैं कि अगर जिस्म के आजा जो हैं वो नामहरम के वो ऐसा ही है, उनको देखना जिस तरीके से किसी नामहरम को आप देख रहे हैं तो हराम है। लेकिन अगर ऐसा नहीं है जिस्म का वो आजा कि जिन्हें अमूमी जिंदगी में भी देखना हराम होता है, तो अगर वो किसी जगह पड़े हुए हों या कहीं रखे हुए नजर आ जाएं, लेकिन उनको देखना नामहरम को देखना शुमार नहीं होता, जैसे किसी जिंदा को देखा जा रहा हो, तो फिर फरमाते हैं कि इसमें कोई हर्ज नहीं। अलबत्ता इंसानी जिस्म के वो कहते हैं फिर भी एहतियात मुस्ताब ये जरूर है कि नामहरम के कटे हुए आजा को न देखा जाए, यानी किसी जगह भी कहीं अगर ऐसा होता है कि नामहरम के कटे हुए आजा कहीं पड़े हुए हैं। अच्छा, बस एक इसमें इस्तिस्ना है कि नामहरम के जो टूटे हुए दांत हैं या नामहरम के कटे हुए नाखून हैं उनको देखना, इसमें तमाम उलमा ये मुत्तफिक हैं कि इनको देखने में कोई हर्ज नहीं। यानी किसी जगह नामहरम का टूटा हुआ दांत पड़ा हुआ है उसको अगर देखा जा रहा है या नामहरम के कटे हुए नाखून हैं, तो इसमें कोई मुमानियत नहीं, उनको देखा जा सकता है।
अच्छा, अब बाहिजाब औरत के सर के बाल अगर देखने का फिक्र हुक्म क्या है? तो बाहिजाब औरत के सर के बाल देखना जायज नहीं, और उसके लिए भी वाजिब है कि वो नामहराम से अपने बालों को छुपाए। अच्छा, बेहिजाब औरत के सर के बाल देखना, बेहिजाब औरत यानी जिसको हुक्म में पर्दा पता है और उसके बावजूद वो पर्दा नहीं कर रही, आमतौर पर इसके लिए हमारी फिक्र में एक टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल होती है, मुतबज़िलात या मुबतज़िलात भी कहते हैं, लेकिन मुतबज़िलात, बेहिजाब औरत के सर के बाल देखना ये मुतबज़िलात है। आमतौर पर बाजारों में बेहिजाब फिरने वाली खवातीन और आमतौर पर रिसेप्शनिस्ट होती हैं, सेक्रेटरीज होती हैं, स्कूलों में मुख्तलिफ खवातीन इस तरह से पढ़ाती हैं जो मुकम्मल बेहिजाब हैं, जिन्हें हुक्म पर्दा पता है लेकिन फिर भी वो पर्दा करने को तैयार नहीं होती, उनको बगैर किसी बुरी निगाह के मर्द को देखने की इजाजत है। यानी बेहिजाब औरत के सर के बाल देखना, बाहिजाब औरत के सर के बाल देखना हराम है, बेहिजाब औरत के बगैर किसी बुरी नीयत के मर्द उनको देख सकता है। अच्छा, अगर सर का हिजाब उतारने पर मजबूर किया जाए, अगर सर का हिजाब उतारने पर मजबूर किया जाए किसी को, अच्छा बहुत सारी ऐसी चीजें हो सकती हैं, अमूमन वेस्टर्न कंट्रीज में होता है ऐसा, या चले अगर हम जरा लो स्केल पे, आमतौर पर यहाँ आप जब पासपोर्ट बनवाने जाते हैं या शनाख्ती कार्ड बनवाने जाते हैं तो आमतौर पर वो खवातीन से कहते हैं, कुछ जगहों पे पता नहीं लेकिन मुझे खवातीन ने खुद बताया कि हमसे इस तरह से उन्होंने कहा कि अपने कान आप मसलन बाहर निकालें या थोड़ा सा अपने स्कार्फ को और पीछा करेंगे कुछ बाल भी आपके नजर आए। तो अगर इस तरह से कोई ऐसी चीज हो रही है और उसके अलावा कोई चारायकार नहीं है, बहुत बहालत मजबूरी वाला कोई बात आ गई है और उसके बगैर गुजारा नहीं हो सकता, तो फिर एक मजबूरी वाला एक मसला उस पर आ जाता है। लेकिन आयतुल सिस्तानी ने कहा कि बहुत से मसलन वीजा वगैरह के लिए अप्लाई करना होता है और उन्होंने कहा सिर्फ फोटोज अगर उनको चाहिए होते हैं तो फिर बजाय कि उनके पास जाकर फोटो खिंचवाने के, अगर ये मुमकिन है कि आप किसी महरम से फोटो खिंचवा लें और उसके बाद फोटो अगर उनको वैसे भिजवा दिए जाएं, तो फिर क्योंकि वो उस नामहरम औरत को पहचानता नहीं है तो फिर उसको बेहिजाब हालत में भी वो फोटो उस तक भिजवाए जा सकते हैं इदारे तक, तो ये एक उसके अंदर मसला होता है। लेकिन आमतौर पर वो तो अगर जैसे कि हमारे यहाँ होता है कि पासपोर्ट ऑफिस या नादरा वगैरह के ऑफिस में वो सामने ही बैठा जाता है, तो अमूमन खवातीन जो ज्यादा आर्ग्यू करती हैं तो फिर वो कहते हैं चले ठीक है फिर आप इसी हिजाब के अंदर खींच, तो अपन थोड़ा सा उनको जोर जबरदस्ती करनी पड़ेगी कि नहीं हम इस तरह से अपने बाल या अपने कानों को बाहर जाहिर नहीं करेंगे। तो बहरहाल ये करना जरूरी है, लेकिन फिर अगर मजबूरी हो जाए, वरना वो कह नहीं फिर बनेगा ही नहीं आप जाइए वगैरह जो, तो फिर एक मजबूरी का एक मसला आ जाता है। इसी तरह से अगर हादसाती तौर पर बाहिजाब औरत के सर के बाल नजर आ जाएं, मसलन मोटरसाइकिल पे कोई खातून बैठ के जा रही होती हैं और तेज हवा चली और स्कार्फ उड़ गया और अंदर बाल जाहिर हो गए उसके, तो मर्द हजरात के लिए वाजिब है कि अपनी निगाहों को हटाएं। बाहिजाब औरत का अगर हादसाती तौर पर मसलन उसने सही से हिजाब किया हुआ है लेकिन अचानक से उसके हिजाब में से कोई बाल उसके बाहर आ गए और उस औरत को पता नहीं है, वो वैसे बाहिजाब औरत है लेकिन हादसाती तौर पर उसके बाल अगर जो जाहिर हो जाएं तो उनके ऊपर भी निगाह नहीं डाली जा सकती। तो बाहिजाब औरतें भी अपने खवातीन उस देखें कि कितना उनकी उस लिहाज से पाबंदी है, और दूसरे मर्दों को भी पाबंद किया गया कि जब ये बाहिजाब है तो एक्सीडेंटली या हादसाती तौर पर भी अगर उसके बाल किसी वजह से जाहिर हो गए हैं तो तुम्हें निगाहों को हटाना जरूरी हो जाएगा। अच्छा, नामहरम औरत की तस्वीर में अगर उसके बाल नजर आ रहे हो, तो नामहरम औरत की तस्वीर में अगर उसके बाल नजर आ रहे हैं तो अगर वो मसलन बाहिजाब औरत है और वो शख्स उसको पहचानता है उस औरत को, तो वाजिब है कि उसको ना देखे। आमतौर पर घरों में शादी के एल्बम्स आ जाती हैं और आप मर्द भी जमा हो जाते हैं और सब उसमें बहुत सी बाहिजाब खवातीन भी वो अपनी फैमिली के साथ उन्होंने की तस्वीर खिंचाई और वो दीगर नामहरम भी उसको बैठ के देख रहे हैं, नहीं, नामहरम की तस्वीर में अगर उसके बाल नजर आ रहे हैं तो वाजिब है कि वो अपनी उन तस्वीर को ना देखें। ये एक दूसरे से व्हाट्सएप पे जो तस्वीर शेयर की जाती हैं और दीगर नामहरम भी उसको देख रहे होते हैं, तो बहरहाल नामहरम की तस्वीर में अगर उसके बाल नजर आ रहे हैं और वो औरत बाहिजाब है और वो उसको पहचानता है, अगर नहीं पहचानता कि कौन है तो फिर तो देख सकता है, लेकिन अगर वो पहचानता है मुशख्खस है कि फला खातून है बाहिजाब है लेकिन इस तस्वीर में उनके बाल नजर आ रहे हैं, तो मर्द के लिए जायज नहीं है कि उसको देखे। अच्छा, फोटो या टीवी में भी औरतों के बालों का देखने का फिकही हुक्म, तो अभी आपने फोटो में तो सुन ही लिया, टीवी में भी आमतौर पर वो खवातीन के जो कि आमूमी जिंदगी में भी वो बाल खोले होते हैं यानी वही मुतबज़िलात टीवी पे आती हैं, तो वो आम फोटो में भी उनको देखने की इजाजत है और टीवी पे भी देखने की इजाजत है, बशर्ते कोई
हराम उसके अंदर पहलू ना आए। आयतुल्ला सिस्तानी से भी और आयतुल्ला खामेनेई से भी पूछा गया सवाल, खवातीन का ऐसे मोजे पहनना जिससे बदन नजर आता हो, घर से बाहर निकलना जबकि नामहरम की निगाह पड़ती हो तो क्या हुक्म है, और मकने में से कुछ बाल बाहर निकालना जबकि नामहरम की निगाह पड़ती हो तो उसका क्या हुक्म है। जैसे कि आमतौर पर खवातीन कुछ ना कुछ बाल अपने मकने से उनके बाहर निकले हुए होते हैं। आयतुल्ला सिस्तानी ने जवाब दिया कि जायज नहीं है, और आयतुल्ला खामेनेई फरमाते हैं इस किस्म के मोजे वाजिब हिजाब के लिए काफी नहीं और अपने सर के तमाम बाल नामहरम से छुपाने, यानी ये जो एक तरीकेकार हो गया कि मकने से कुछ बाल नजर आ रहे हैं और इसका ख्याल नहीं रखा जा रहा, तो अलग से मराजे ने इसको सख्ती के साथ अपने इस्तफ्ता के अंदर बयान भी किया है। आमतौर पर शादीशुदा जोड़े कुछ तस्वीर इस तरह से अपनी लगाते हैं जिसमें जाहिर है कि दुल्हन ने मेकअप भी किया होता है, दुल्हन का लिबास भी पहना हुआ होता है, हिजाब भी नामुकम्मल उसका होता है या होता ही नहीं है, या चले सर पे वो शादी वाला एक दुपट्टा टाइप का पहना होता है लेकिन बाल नजर आ रहे होते हैं, तो उन्हें भी उस तस्वीर को भी किसी ऐसी जगह नहीं लगा सकते कि जहां नामहरमों की निगाह उस तस्वीर पर पड़े। आमतौर पर शादीशुदा अफराद या अपने कमरे में भी लगा रहे हैं तब भी कमरे में देवर आ जाते हैं, कोई और नाबालिग जो मुमैयज बच्चे उसके ऊपर वहां आ जाते हैं, या ये कि कोई और नामहरम भी उनका वहां आना जाना मसलन उस लिहाज से होता है, कोई कमरे में कोई कारपेंटर या कोई और इस तरह की चीज इलेक्ट्रिशियन को कभी बुला लिया, तो वहां पर भी ये है कि इस तरह की तस्वीरें उनको छुपा देना चाहिए या इस तरह से लगानी ही नहीं चाहिए। मर्दों के लिए शायद मर्द तो इतने इंटरेस्टेड भी ना हो पुराने सख्त दौर को उस वाक़े को याद करने के, तो ख़वातीन अलबत्ता आमतौर पर इसको इस तरह से यानी लगा के रखती हैं। अच्छा, अब आता है बूढ़ी औरतों के सर के बालों का हिजाब, बूढ़ी औरतें, तो देखिए बूढ़ी औरतों के सरों के बालों का हिजाब क्या उन पर लाजिम है या लाजिम नहीं है। देखिए सबसे पहला तो मसला ये कि बूढ़ी होना किसको कहते हैं, जो मैं अक्सर हर दफा कहता हूं और फिर इस दफा अब तो मौका ही इसका आ गया कि क्या वजह है कि पाकिस्तान में आज तक कोई औरत सदर मुमलिकत नहीं हो सकी है। वो इसकी वजह कि पहली शर्त ये कम से कम उसकी उम्र 40 साल की होनी चाहिए और वो पूरे पाकिस्तान में जाहिर है कोई है नहीं। तो बहरहाल उसमें कुरान की आयत है कि वल कवायदो मिनन निसाइल लाती ला यर्जुना निकाहन फलाइसा अलैहुन्ना अलैहिन्ना जुनाहुन अन यज़ाना सियाबहुन्ना गैर मुतबर्रजातिन बज़ीनतिन, यानी बूढ़ी खवातीन में से जिनकी उम्मीद निकाह खत्म हो जाए, उम्मीद निकाह खत्म हो जाए आमतौर पर उस बूढ़ी खवातीन, अच्छा बूढ़ा होना उम्मीद निकाह किन की, ये माशरों के एतबार से अलग भी हो सकता है, मुमकिन है कि 45 या 50 साल की उम्र की 50 की कर लें मसलन उसकी आमतौर पर, फिर उसके बाद शादी होना मुमकिन नहीं रहती, यानी उर्फ के एतबार से मुमकिन है एक आध कोई इसमें एग्जाम्पल हो जाए लेकिन जरा मास लेवल पे देखें तो ऐसा नहीं होता है। लेकिन बहुत से ऐसे माशरे हैं मसलन अमेरिका है, वहाँ एलिजाबेथ टेलर मसलन 75 साल की उम्र में भी 6वीं 7वीं शादी उन्होंने की थी, तो वहां के लिए ये मसला मुख्तलिफ हो सकता है। यानी वो खवातीन की जिनकी उम्मीद निकाह खत्म हो जाए उनके लिए कुरान ने कहा कि फलाइसा अलैहिन्ना जुनाहुन अन यज़ाना सियाबहुन्ना, कि वो अगर अपना ऊपरी लिबास यानी उस तरह से कि सर पे दुपट्टा जो है वो आमतौर पर सर को छुपाया हुआ होता है, कलाइयां बूढ़ी औरतों की जाहिर हो जाती हैं, पाँव का आमतौर पर वो मोजे वगैरह नहीं पहनती, पाँव का हिस्सा जाहिर हो जाता है, उनकी टांग का कुछ हिस्सा जाहिर हो जाता है, गर्दन और कान उनके मसलन खुले हुए होते हैं, तो उनको इजाजत दी है शरीयत ने कि वो इस तरह से अगर उनकी यानी इतनी पाबंदी ना भी करें, तो आयतुल्ला सिस्तानी फरमाते हैं कि बूढ़ी औरतों के लिए फिर इस तरह का हिजाब जो कि एक जवान औरत को करना होता है उस तरह का हिजाब वाजिब नहीं। लेकिन आयतुल्ला खामेनेई ये फरमाते हैं कि बूढ़ी औरतों के लिए भी हिजाब की वैसे ही पाबंदी है, और फिर इस आयत के लिहाज से उनके उस लिहाज से अलग दलाइल हैं कि वो उन्होंने इसको क्यों उस तौर पे कहा है। लेकिन इसके अंदर भी एक चीज आपने एक चीज देखी है, इसमें आगे आयत के अंदर आ रहा है गैर मुतबर्रजातिन बज़ीनतिन, यानी इसमें शर्त ये लगाई गई कि बूढ़ी औरतों उस वक्त हिजाब की पाबंदी ना करें जबकि उन पर कोई जीनत ना हो। लेकिन आमतौर पर जो बूढ़ी औरतें होती हैं कि मसलन उनका सर के कुछ बाल हिस्से नजर आ रहे हैं, गर्दन का कुछ हिस्सा नजर आ रहा है, लेकिन आमतौर पर देखा यही जाता है
कि बूढ़ी औरतें जिनके ऊपर पर्दा साकित भी हो चुका है उस लिहाज से, लेकिन ये कि वो फिर भी और ज्यादा सख्ती के साथ माशाल्लाह उसकी पाबंदी कर रही होती है, क्योंकि सारी जिंदगी करती आई हैं, अब उन्हें अच्छा नहीं लगता है कि वो क्यों ऐसा करें। तो इसमें क्या है कि ये उस वक्त इजाजत मिलेगी इसकी कि जब उनके कोई जीनत ना हो। जीनत के अंदर क्या चीजें आती है, मसलन लिपस्टिक अगर उसने लगाई हुई है तो अब बूढ़ी औरत पर भी हिजाब लाजिम हो जाएगा कि अपने चेहरे को वो छुपाए। और इसी तरह से मसलन उसने कोई पाउडर वगैरह लगाया हुआ है, इस तरह की कोई और चीज लगाई हुई है, तो उसमें भी यही हुक्म है। अच्छा, इसमें एक और चीज है जो आमतौर पर बूढ़ी खवातीन इसको उनके दिमाग नहीं जाता है, यहां तक वो कहती है ठीक है हमने कोई मेकअप वगैरह तो नहीं किया हुआ। इसी में बालों का कलर भी आता है, यानी अगर उन्होंने खिजाब लगाया हुआ है या बालों पर सफेदी को खत्म करने के लिए मसलन मेहंदी लगाई हुई है या कोई इस तरह का कोई और कलर लगाया हुआ है, तो फिर उनके लिए सर के बालों का हिजाब लाजिम हो जाएगा। यानी वो ये नहीं कि वो सोचेंगे सिर्फ वो लिपस्टिक और पाउडर वगैरह जो है वो हम उनके लिए जायज नहीं है, उस सूरत में हिजाब हो नहीं, उस सूरत में भी होगा कि अगर वो अपने बालों के ऊपर किसी कलर का इस्तेमाल करती हैं तो फिर सर के बालों को छुपाना भी नामहरम से वाजिब हो जाएगा, क्योंकि वो भी जीनत के अंदर आता है। तो रहबर मौसम अलबत्ता फरमाते हैं कि इनके लिए भी वैसी ही पाबंदी है, इनको हिजाब उतारने की इजाजत नहीं है। अच्छा, इसी तरह से काफिर औरत के सर के बाल देखने का हुक्म आमतौर पर टीवी पे मुख्तलिफ आ रही होती हैं, प्रोग्राम आ रहे होते हैं जिसमें या कोई काफिरा औरत है या गैर मुस्लिम उसके सर के बाल देखना, तो वो क्योंकि वो तो वैसे भी हिजाब वगैरह नहीं करती हैं, तो काफिरा औरत के सर के बाल को भी देखने की इजाजत है, बशर्ते उसके अंदर कोई मनफी और हराम पहलू ना आए। अच्छा, अगर औरत ने नामुकम्मल तौर पर सर को छुपाया हुआ है, यानी इस तरह से सर को छुपाया हुआ है उसने कि लग भी रहा है कि ये एक्सीडेंटली जाहिर नहीं हुआ बल्कि इसने छुपाया ही इतना ही सर है, तो बस फकत जितना हिस्सा उसने उस छुपाया हुआ नहीं है और उतना हिस्से के बाल नजर आ रहे हैं सर के, तो नामहरम मर्द उसके बालों के ऊपर निगाह डाल सकता है जितना हिस्सा बाहर छुपा हुआ है। लेकिन यहां वो वाली बात आ जाए कि वो अगर वो बाहिजाब मुकम्मल औरत है और एक्सीडेंटली कुछ बाल नजर आ रहे हैं उसके और उसे लग रहा है कि नहीं ये इसको इसने जानबूझ के बाहर नहीं निकाले हुए, तो फिर वो उस पर निगाह नहीं डाल सकता। अच्छा, इसी तरह से अगर कोई बेहिजाब सैदानी, लोग आमतौर पर सैदानियां मुख्तलिफ होती हैं और वो के जरूरतमंद हैं, तो एहतियात वाजिब की बिना पर यानी खुल्लम खुल्ला जो गुनाह करने वाली जो होती हैं उनके लिए कि उनको भी फिर खुमस नहीं दिया जा सकता। यानी बेहिजाब सैदानी औरत को खुमस देने की इजाजत नहीं है अगर वो एहतियात वाजिब की बिना पर, अगर वो यानी एक लिहाज से यानी उसको हुक्म पर्दा भी पता है और जानबूझ के वो नहीं कर रही, इसी तरीके से कोई दाढ़ी मुंडा हुआ कोई है और कोई उजरे शराई भी उसके पास नहीं है तो उसको भी नहीं दिया जा सकता। तो आमतौर पर एक आलिम का मैंने सुना था कि जब उनके पास कोई इस तरह से दाढ़ी मुंडा जाता था कोई सैयद, तो वो उसको उस मौके पे अमर बिलमारूफ करते थे कि भाई ये देखो ये वाला मसला है, तुम्हारे बहुत सारे तुम्हारे अपने हकूक तुमसे सल्ब कर लिए जाते हैं बाज़ गुनाहों की वजह से, अब बेहिजाब औरत गुनाह कर रही है, अब ये इसके पास ये जो खुमस अगर चाहे वो जरूरतमंद ही क्यों ना हो खुमस के एतबार से। और फिर ऐसे अफराद बहुत से आलिमों के खिलाफ प्रोपेगेंडा मुहिम भी चलाते हैं कि भाई देखिए हम उनके पास गए और हमने अपना वो जाहिर किया, यानी हम उनसे मांगने गए, हम जरूरतमंद भी हैं, लिखवा के भी ले गए थे लेकिन फिर भी उन्होंने नहीं दिया, तो उसकी वजूहत होती हैं कि आप बेहिजाब तौर पर उनके पास गई हैं मांगने के लिए और वो जाहिर की शर्तें जो हैं बहुत से लोग तो कह देते हैं उलमा के भाई आप में ये फला फला शर्त कम है, आप हिजाब आपका सही नहीं है, आपने दाढ़ी नहीं रखी हुई, आप तौबा करें और उसके बाद ताकि उनको कमरे बिलमारूफ भी हो जाए, कुछ अरसे बाद दोबारा बुलाते हैं और इत्मीनान हो जाता है कि हाँ अब ये कुल्लम खुल्ला गुनाह नहीं कर रहे हैं, तो फिर उनको सहमे सादात दिया जा सकता है अगर दीगर शराइत भी पूरी हों। अच्छा, इसी तरह से एक चीज आती है वो है जो मुख्तलिफ हम देखते हैं कि गाड़ियों के पास हर सिग्नल के ऊपर खड़े होते हैं हिजड़े या जिनको खुनसा कहा जाता है, तो इनके सरों के बाल का हिजाब का क्या मसला है? देखिए, सबसे पहले तो ये है कि पहले तो इनका मसला बता दूं कि अच्छा अब ये बाज़ोकात ये माशरे के अंदर छुपे हुए हैं, ये हर जरूरी नहीं कि जो भी खुनसा हो वो जो है वो रोडों के ऊपर वो तो उन्होंने खुद से अपने आप को ऐसा बना लिया है, वरना माशरे के अंदर कितने ऐसे अफराद हैं बाकायदा
मदरसे भी अपने मसाइल के हल जो है वो लिखकर सवाल मालूम करते हैं। आम लोगों की फैमिलीज के अंदर इस किस्म के अफराद रह रहे हैं और वो फिर पूछते हैं कि हम हमारा इस सिलसिले में शरई जिम्मेदारी के, और बड़े इनके टिपिकल शरई मसले भी हैं कि ये औरत इनको समझा जाएगा या मर्द समझा जाएगा। मसलन किसी इसी तरह के किसी आदमी का, आदमी तो नहीं यानी जो भी इजड़ा है उसका मसलन, या खुनसा उसका जो शीमेल जिसको आजकल कहा जाता है, अगर वो इंतकाल कर जाए तो मीरास में औरत वाला हिस्सा मिलेगा या मर्द वाला हिस्सा मिलेगा। हज करने की पहली दफा जाता है अपने सर को मुंडवाएगा, क्यों मर्दों पे तो पहली दफा में एहतियात वाजिब है कि सर को मुंडवाया जाए, और अब ये तकसीर करेगा या सर को मुंडवाएगा। इसी तरीके से बेशुमार उनके जो है ना मसाइल जो है अलग हो जाते हैं। इनका अपने मसला है कि ये क्या करेंगे, क्या हिजाब करेंगे, ये करेंगे क्या। तो इनका हुक्म ये है कि जब ये किसी मर्द के सामने जाए तो अपने आप को औरत समझे, और एक औरत को मर्द से जितना हिजाब करना होता है वो हिजाब इनको करना पड़ेगा, और अगर औरत इनके सामने आए तो अपने आप को मर्द समझें, और एक मर्द के लिहाज से जो इनकी जिम्मेदारी एक होती है वो इनको पूरी करना पड़ेगी। अच्छा, अब ख्वातीन के एतबार से कि मसलन आपके सामने अगर कोई इस तरह का कोई शख्स आ जाए तो आप इनको मर्द समझेंगी, मर्द से जितना हिजाब करना है वो हिजाब करेंगी। आमतौर पर लोग सोचते हैं कि भाई ये तो है औरतें भी इनके सामने बेहिजाब चली जाती हैं कि इनसे हमारा क्या पर्दा है। नहीं, आपके सामने अगर आ जाए तो आप इन्हें मर्द समझें, और एक मर्द से जितना हिजाब करना होता है वो हिजाब करें। और तो ये तो इनके लिए क्या है कि अगर ये खुद अपने बालों का इनके अपने ऊपर जिम्मेदारी है कि नामहरम के सामने अगर जाएं तो इनके बालों का इनको हिजाब करना पड़ेगा, और आपको भी करना पड़ेगा अगर इनमें से कोई आपके सामने आ जाए। अब एक चीज आती है, वो है शादी के इरादे से क्या कोई लड़का किसी लड़की को देख सकता है या उसके बाल वगैरह देख सकता है। ये एक बड़ा एक मसला है, और बहुत से मैंने रिश्ते, अच्छे रिश्ते जो हो जाते लेकिन मसले फिक की नावाकिफियत की वजह से लोग इसमें गैर जरूरी सख्ती का मुजाहरा किया और वो फिर नहीं हो सके। ये एक शरई तौर पर मर्द को एक हक दिया गया है कि वो उस लड़की को देख सकता है कि जिससे वो शादी करना चाह रहा है, उसके चेहरे को भी देख सकता है, और अगर वो उसको उसके बाल भी देख सकता है। अगर चाहिए ख्वातीन के लिहाज से जो खासतौर पर बापर्दा बाहिजाब ख्वातीन होती हैं वो जरा उनके लिए मसला सख्त लगता है, क्योंकि कोई जरूरी तो नहीं कि वो रिश्ता हो भी जाए वहां पर। हो सकता है कि उसको किसी भी वजह से वो रिश्ता ना हो सके, तो सोचती हैं फिर तो हम बिला वजह उसके सामने बेहिजाब हो गए। तो ये एक यहाँ पर ये मर्द को इस लिहाज से इजाजत है। आमतौर पर जो खवातीन जाती भी हैं देखने के लिए अपने बेटों के लिए, तो बड़े सख्त क्राइटेरियाज और उसके तहत उसकी एक जिस तरह से कुर्बानी के जानवर वगैरह को देखा जाता है, हर लिहाज से उसको चला वला के भी देखा जाता है कहीं लंगड़ा वगैरह तो नहीं है। तो इसी तरीके से खवातीन में जब ये कहा जाता है कि वो खवातीन कि जो इतनी सख्ती के साथ अपने बेटे की बीवी तलाश करने के लिए जा रही हैं, वो कम से कम घर से बाहर जाते हुए 3 दफा अपने बेटे को जरूर देख कर जाएं कि वो किस तरह का, उसके बाद फिर इतनी सख्ती का मुजाहरा करें। जैसे हमारे मौलाना गुलाम अली वजीरी साहब के पास एक खातून आई थी कि जनाब बेटे के लिए जो कोई लड़की बताएं, तो उन्होंने कहा क्या खसूसियात आप चाहती हैं, तो उन्होंने कहा जनाब सुराही जैसी गर्दन हो और हिरन जैसी आंखें हो। तो कहा यही कहा जाएगा भाई इसमें इंसानों वाली भी कोई खसूसियात होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए। तो इतनी सारी शर्तें, तो मौलाना ने कहा कि जी हाँ ये आपको इंशाल्लाह बिल्कुल मिल जाएगी। तो कहा कब तक मिल जाएगी, कहने लगे बस जब आपका बेटा इंतकाल करेगा उसके बाद जब जन्नत में जाएगा तो हूरी के अंदर ये वाली खसूसियात हो सकती हैं खाली जो आप जितनी चीजें बता रही हैं। तो बहरहाल शादी के लिए वो लड़का जो है वो लड़की को क्या उसके बाल वगैरह देख सकता है, तो देखिए अगर हिजाब उतारे बगैर वो देखना चाह रहा शादी की नीयत से तो वो तो वैसे ही बिल्कुल इजाजत है। लेकिन वो अगर वो ये कह रहा है कि नहीं मैं मसलन हिजाब से मुझे समझ में नहीं आ रहा है, तो वो हिजाब को अगर उतार के देखना चाहे यानी औरत अपने जो है स्कार्फ वगैरह को उतार के उसके सामने आए तो इसकी इजाजत है। लेकिन देखिए एक हराम जब भी हलाल होता है ना तो कुछ शराइत के साथ हलाल होता है, तो इसमें भी कुछ शर्तें। पहली तो चीज यही कि निगाहें बुरी निगाह इसमें नहीं होनी चाहिए, यानी ऐसा ना हो कि कोई बुरी निगाह, ये खुद अब उसके और खुदा के दरमियान मामला है, बहरहाल ये एक हराम उसके अंदर आ जाएगा। और दूसरी शर्त ये है कि बशर्ते पहले से हाल उसका मालूम ना हो, मसलन खानदानी को कोई है पहले से उसको उसके बाल और ये सब कुछ पहले से देखा हुआ है उसने,
अब वो हिजाब वगैरह करने लगी है कुछ अरसे से, तो अब वो कहेगा नहीं अब मैं शादी करने चाह रहा हूँ तो शादी में तो इजाजत है मुझे कि मैं बाल देख सकता हूँ, तो ये दोबारा आपको कोई नई बात पता नहीं चल रही है। तो अब इस सूरत में आपको, क्योंकि उसका हाल पहले से पता है, यानी देखने से कोई फायदा हो, कोई उसको देखने से आपको ना कोई ऐप पता चलने का इम्कान हो, ऐसा कुछ नहीं, तो फिर इस सूरत में फिर बाल को यानी हिजाब को हटाकर देखने की इजाजत नहीं है, उस सूरत में कि जब पहले से उसकी इन चीजों से वाकफियत ना हो। फिर एक और इसकी शर्त है कि एहतमाल इम्कान मौजूद हो कि इससे शादी मुमकिन है। अब एक कोई फैमिली है वो जनाब बहुत ही दुनियावी एतबार से बहुत मालदार हैं और ये बिल्कुल ही गरीब आदमी है, अब इसका इम्कान ही नहीं है, तो ये कहेगा नहीं मैं तो शादी की नीयत से उसके बाल किसी औरत के अगर वो देख रहा है तो नहीं, आपका इससे इम्कान ही नहीं है शादी होने का यहाँ पर, तो आपको इस बात की इजाजत नहीं है कि आप उसके इस तरह से शादी की नीयत से बालों को देखें। और इसी तरीके से एहतियात वाजिब की बिना पर बहुत सी लड़कियों को भी बेहिजाब करके नहीं देखा जा सकता, यानी मकसद है कि बेटा जो है वो जनाब बाहर से आया हुआ है, बहुत मुख्तसर दिनों के लिए आया हुआ है और फला ऐसा करते हैं कि चार पांच जो लड़कियां हमारी निगाह में, हम उनको बुला लेते हैं और एक साथ ही कमरे में दिखा देते हैं ताकि बहुत जाया ना हो तो ये बाल उतार, नहीं ऐसा नहीं, एक को मुशख्खस किया जाएगा, उसको देखे और फिर वहां बात नहीं बने, रिश्ता रिजेक्ट हो जाए तो फिर किसी अगली लड़की की तरफ जो है वो जा सकता है, बशर्ते इसको कोई खेल मजाक ही, क्योंकि अपने और खुदा के दरमियान मामला ऐसा ना हो कि वो ये इस तरह से हिजाब की मुखालफत करवा के और वो एक खेल उसने बना लिया जाए। तो एहतियात वाजिब की बिना पर ऐसा नहीं कर सकते कि बहुत सारी लड़कियों को अपने किसी ने जमा कर लिया और उनको कहे कि शादी की नीयत से इनमें से देख कर पसंद करना है उसे और ये सब बेहिजाब हो जाए ताकि एक दफा देख के उसमें से फैसला हो जाए, नहीं ऐसा एहतियात वाजिब की बिना पर ऐसा नहीं कर सकते, यानी कोई बुरा निगाह नहीं होनी चाहिए, देखने से कोई फायदा मिले, यानी कोई इम्कान हो, यानी कोई ऐप पता चलने का इम्कान हो और इस बात का भी इम्कान हो, एहतमाल हो कि इससे शादी मुमकिन है, अगर शादी ही मुमकिन नहीं है तो भी नहीं देख सकते, और एहतियात वाजिब की बिना पर बहुत सारी लड़कियों को भी इस तरह से बेहिजाब नहीं देखा जा सकता कि उनके बाल वगैरह हों, उनको उन पर निगाह डाली जाए। हाँ एक रिश्ता रिजेक्ट हो जाए, नहीं पसंद आई तो वो दूसरी की तरफ जा सकता है, फिर कोई खुदा ना खास्ता वहां पे भी कोई ऐसा मसला हो कि नहीं हो सके तो फिर वो तीसरी की तरफ जा सकता है, अलबत्ता इसको खेल टाइप का ना नहीं बनना चाहिए। अच्छा शादी के लिए चेहरा या बाल देखने के लिए क्या इजाजत या रजामंदी जरूरी है लड़की की? तो इसका जवाब है कि नहीं, इजाजत या रजामंदी जरूरी नहीं है। अब ये भी इसके मायने ये नहीं है, अब मसला ये कि लोग वो करते हैं कि जनाब क्या किसी की होल में से झांक के देखा जाए या कहीं स्पाई कैमरा लगा के देखा जाए या इस तरह की कोई चीज नहीं, बल्कि ये कि आमूमी तौर पर अगर कोई लड़की मसलन उसकी इजाजत या रजामंदी नहीं है, वैसे ही मसलन किसी जगह बैठी हुई है और वो एकदम से आ जाए और उस पर निगाह पड़ जाए और शादी की नीयत से वो उसको देख ले तो वो उसमें कोई हर्ज नहीं। अच्छा इसी तरीके से क्या ये इसमें तकरार की इजाजत है, क्या एक ही निगाह के लिए मसला है? तो इसमें जवाब यह है कि जितनी एक वक्त निगाह में उसके मुतालिक मालूमात जो उसको उस लिहाज से एक निगाह देखने से ही उसको पता चल सकती हैं वो, हाल बत्ता अगर कभी उसको इत्मीनान ना हो सही तौर पर ना देख पाया हो तो दोबारा देख सकता है, लेकिन अगर उसका मकसद पूरा हो गया तो अब दोबारा नहीं कर सकता कि उसके बालों को देखे, यानी ये बार बार का नहीं है कि भाई वो कहे कि मैंने पहले सही तौर पर नहीं देख सका, एक खेल बना ले फिर दोबारा देखे या अगली मुलाकातों के अंदर उसको ये वाला फिकही मसला बताया कि देखो देखने की मुझे इजाजत है और अब तो उस लिहाज से मुलाकात भी उनकी हो जाए तो ये वो मुसलसल उतनी देर तक आधे घंटे मसलन उसके सामने बैठ के बातें हो रही, ये नहीं इसमें चलेगा, यानी एक निगाह बस जिसमें उसको वो मकसद हासिल हो जाए जो मालूमात लेनी है, तो इसमें तकरार की उस सूरत में इजाजत नहीं है कि जब उससे कोई फायदा मजीद कोई हासिल ना हो और जो उसने मालूमात लेनी थी वो ले चुका हो। इसी तरीके से तो ये एक मसला हुआ। उसके बाद है कि क्या आम हालात में बालों की विग वगैरह लगाई जा सकती है सर पर? आम हालात में बालों की विग, क्या मसनूई बाल बतौर विग औरत सर पर लगा सकती है? तो इसमें भी आगा सिस्तानी फरमाते हैं कि अगर मसनूई बाल इस तरह के हैं कि वो ऊपर से सर के ऊपर जो है लगाए गए हैं और वो जीनत में शुमार हो रहे हैं, अगर वो बाल जीनत में शुमार हो रहे हैं तो फिर वो फरमाते हैं कि फिर सूरत में उनको छुपाना पड़ेगा, उन बालों का भी हिजाब करना पड़ेगा। आमतौर पर आपने देखा होगा हज़रत यूसुफ वाली फिल्म आई थी तो उसमें जो ख़वातीन थी उनके अपने असली बालों के ऊपर
मस्नू इस तरह के बाल जो है वो लगाए गए थे। तो अलबत्ता इसके अंदर एक चीज और भी, लेकिन अभी फिलहाल इसमें मैं नहीं बताता, वो अभी शायद आगे चलकर उसका जिक्र आ जाए। तो बहरहाल ये कि अगर इस तरह के मस्नूई बाल उसमें यानी जीनत पाई जा रही है और वो बिल्कुल ऐसे ही हैं जैसे कि आम और एक औरत के बाल होते हैं, तो फिर तो उनको छुपाना पड़ेगा। हाँ, लेकिन वो जिस तरह क्लाउन उलाउन सर के ऊपर एक लगा लेते हैं और सबको पता चल रहा है कि नहीं ये तो वैसे बाल हैं, यानी उस औरत के असली बाल नहीं है, उनमें कोई जीनत भी नहीं है, तो फिर उनको उस लिहाज से छुपाना जरूरी नहीं रहेगा। अच्छा, यही वजह है कि आयतुल्ला सिस्तानी से यही पूछा गया, तो उन्होंने कहा अगर वो मसनूई बाल पहने तो उस पे उन बालों को छुपाना वाजिब होगा क्योंकि ये खुद जीनत में शुमार होते हैं। तो बहरहाल अगर वो जीनत में शुमार हो रहे हैं तो उन बालों को छुपाना पड़ेगा। फिर एक मसला एक आता है, क्या औरत इंसानी बालों की विग सर के ऊपर लगा सकती है, इंसानी बालों की विग? तो बहुत से उलमा, बाज उलमा हमारे गुजरे जैसे आयतुल्ला खुई, वो ये फरमाते थे कि एहतियात वाजिब ये है कि औरत इंसानी बालों की विग सर पे नहीं लगा सकती। इमाम खुमैनी इसके कायल थे और दीगर मराजे भी इसके कायल हैं, इंसानी बालों की विग सर पे लगाना, यानी आगा खुई कहते थे एहतियात वाजिब है कि इंसानी बालों की विग सर पे ना लगाई जाए। अच्छा, नमाज में अगर उसने इंसानी बालों की विग लगाई हुई है, नमाज में मसलन उसने अपने सर पे इस तरह के बाल लगाए हुए हैं इंसानी बाल, और या वो हेयर एक्सटेंशन वगैरह वो वाकई इस तरह के होंगे इंसानी बाल हों, तो फिर ये देखा जाएगा कि वो अगर किसी मुसलमान के हैं या काफिर किताबी के हैं, यानी ईसाई यहूदी पारसी वगैरह के बाल हैं आपको पता है, तो वो तो सही है, यानी वो जाहिर है कि पाक शुमार होते हैं तो वो लगा सकती है दौरान नमाज भी। लेकिन अगर गैर किताबी है, यानी किसी हिंदू के बाल हैं, मसलन इंडिया में कोई खवातीन है वो इस तरह, वहां तो ज्यादातर हिंदू खवातीन है, क्योंकि औरतें मैंने आपको पिछली दफा भी बताया था कि अपने कटे हुए बालों को बेचती भी हैं, तो वो आपने अगर लेके लगाए हैं और वो नमाज भी उसके अंदर पढ़ी जा रही है, तो आयतुल्ला सिस्तानी फरमाते हैं अगर इल्मे इजमाली ये है, आपको इस तौर पर पता है कि किसी काफिर गैर किताबी के हैं, यानी किसी हिंदू के हैं या मसलन किसी सिख के हैं या किसी बुद्धिस्ट के हैं या किसी किसी भी मजहब को नहीं मानती वो, उसके अगर बाल हैं, तो फरमाते हैं कि फिर इसका तहारत का हुक्म लागू होना इश्काल रखता है। और आयतुल्ला खामेनाई भी फरमाते हैं कि एहतियात वाजिब है कि फिर इसको दौरान नमाज वो नहीं पहन सकती, क्योंकि बहरहाल ये एक निजासत के एक उसके हुक्म के अंदर आ जाएंगे। अलबत्ता आयतुल्ला शुबैरी जंजानी जो मौजूदा मराजे में से एक हैं, वो फरमाते हैं कि ऐसे यानी चाहे वो काफिर गैर किताबी के ही बाल क्यों ना हो, वो पाक भी हैं और उनको दौरान नमाज पहना भी जा सकता है, यानी उनमें नमाज भी सही है और वो पाक भी हैं। आप कहेंगे जब वो पाक हैं तो फिर ये कहने की क्या जरूरत है कि उसमें नमाज भी सही है, क्योंकि देखिए बाहर बाल का ऐसा मसला नहीं है, अभी आगे आज तो नहीं लेकिन शायद अगली जो नशिस्त आएगी उसमें ये चीज भी आएगी, मसलन बिल्ली के बाल पाक हैं लेकिन बिल्ली का एक बाल भी अगर नमाजी के लिबास पर हो तो उसकी नमाज बातिल हो जाती है, यानी इसमें मराजे में एक थोड़ा सा इख्तलाफ है, वो इंशाल्लाह आगे चलकर मैं उसी वक्त ही बयान करूंगा। तो बहरहाल ये कि यानी जरूरी नहीं, जब भी उन्होंने आयतुल्ला शुबैरी जंजानी ने कहा कि वो पाक भी हैं और उसमें नमाज भी ठीक है, क्योंकि फकत पाक होना काफी नहीं, नमाज का ठीक होना भी जरूरी है। अच्छा, इलाज के लिए डॉक्टर का सर के बालों को देखना। अच्छा, अब देखिए डॉक्टर जो है इसमें आमतौर पर जो जरा सिर्फ बालों को आमतौर पे देखते हैं, जरा टेक्नीशियन लेवल पर होते हैं, तो ट्राइकोलॉजिस्ट जिनको कहा जाता है सर के बालों को, ये हेयर एंड नेल वैसे जो दोनों जो है हमारे आजकल डर्मेटोलॉजिस्ट अफराद उनके डोमेन में ही आते हैं, लेकिन ज्यादा स्पेशलाइज तौर पर अगर दिखाना हो तो ट्राइकोलॉजिस्ट होते हैं जो सिर्फ बालों के लिहाज से स्पेशलिस्ट होते हैं, या मैनिक्यूरिस्ट जो कहलाते हैं जो कि नेल्स वगैरह को देखने में जरा स्पेशलाइज्ड होते हैं, टेक्नीशियन लेवल पे ही होते हैं ये लोग, डॉक्टर तो डर्मेटोलॉजिस्ट ही देखता है जो स्पेशलिस्ट लेवल के ऊपर। तो डॉक्टर को अगर सर के बाल दिखाने जरूरत पेश आ रही है, और उसमें फिर वही चीज होगी कि अगर कोई औरत डॉक्टर अवेलेबल ना हो तो मर्द को दिखा सकती है, और या ये कि औरत डॉक्टर अवेलेबल तो है लेकिन इतनी ज्यादा माहिर नहीं जितना मर्द डॉक्टर माहिर है, तो फिर वो ज्यादा हाजिक और जो ज्यादा
अच्छी स्पेशलिटी रखता है उसको दिखा सकती है। और फिर लेकिन इसमें जरूरत इस बात की है कि फकत उतने ही हिस्से को दिखाए कि जहां पर जितना इलाज के लिए देखना जरूरी है। डॉक्टर की भी जिम्मेदारी कि उससे तजावुज ना करे, और औरत की भी जिम्मेदारी कि उस ऐसा नहीं कि मसलन सर का कोई हिस्सा जो है खास जगह का मसलन बॉल्डनेस हो रही है किसी खास जगह पे, एलोपीशिया एरिएटा जो जिसे कहा जाता है, छोटे छोटे पैचेस के अंदर जो बाल गायब हो जाते हैं जैसे बाल खोर वगैरह जिन्हें कहा जाता है, तो बस उसी जगह को दिखाए, ये नहीं कि पूरे सर को खोल के वो इस तरह से दिखाए। तो इलाज के लिए जिस कदर जरूरत हो फकत उस पर इक्तफा करते हुए उतने हिस्से को दिखाने की इजाजत है। इससे ज्यादा तजावुज ना मर्द डॉक्टर के लिए जायज है और ना ही औरत के लिए जायज है कि उससे ज्यादा अपने बालों को खोले। अच्छा ये तो खैर पिछली दफा शायद बयान हो गया था कि गमे मामा मजलूम में शिद्दत से बालों को, क्योंकि हमने जब बालों को काटने या तोड़ने के मसले बताए थे उसमें चीज आ गई थी। अच्छा इसी तरह से हेयर ट्रांसप्लांट वगैरह करवाना, इस ट्रांसप्लांट में ये होता है कि हेयर फॉलिकल अपने ही जिस्म के किसी जगह जहां पे ज्यादा बाल उगते हैं वहां से स्किन का एक ग्राफ्ट लिया जाता है और वहां से हेयर फॉलिकल दूसरे उस जगह के ऊपर ट्रांसप्लांट कर दी जाते हैं सर के उस हिस्से के ऊपर के जहां पर बाल नहीं है। तो ये तो क्योंकि हेयर ट्रांसप्लांट के अंदर अपने ही जिस्म के बाल उग जाते हैं उस जगह पर, तो इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आमतौर पर हेयर इम्प्लांट में ये होता है कि अलग से एक जगह से लाके उस जगह पर परमानेंटली बालों को चिपका दिया जाए, या विग वाली सूरत हाल आमतौर पर कोई अगर लगा के इस तरह से रखे कि सर पर उसके ऊपर चिपका लिया जाए उसके ऊपर आकर, तो जाहिर है फिर एक मसला वजू गुसल के अंदर उसको होता है कि ये फिर किस तरह से करेगा। हेयर ट्रांसप्लांट में तो वो तो खुद ही उसी अपने बाल ग्रो हो गए हैं, अगरचे दूसरे एरिया से लेकर लगाए गए हैं लेकिन वो जिस्म ही का पार्ट बन जाते हैं वहां, तो उसमें तो कोई उसमें वजू गुसल का कोई मसला नहीं होता है। तो आयतुल्ला सिस्तानी से भी ये चीज जो है वो पूछी गई है कि क्या वो बाल जो आमतौर पर सर के ऊपर लगाए जाते हैं उनसे वजू में सर का मसा हो जाता है या नहीं होता। तो फरमाते हैं कि उगाए जाने वाले बाल अगर नशो नुमा ना पाते हों तो ये बदन का जुज शुमार नहीं होंगे, यानी उसमें नशो नुमा ही नहीं हो रही है तो अलग से आपने एक चिपका दिए ऊपर से, चाहे ये बाल नेचुरल हों या मसनूई, लेकिन मगर नशो नुमा नहीं हो रही है, चाहे उनको किसी चिपकाने वाले मवाद से चिपकाया गया हो या ना चिपकाया गया हो, इस बिना पर ये अगर बदन का जुज शुमार ना हो तो ये गुसल के सही होने में मान्य है, यानी गुसल सही नहीं होगा, क्योंकि ये बाल जिल्द का जाहिरी हिस्सा घेर लेते हैं और इस तरह से उन पर मसा भी सही नहीं है। ऐसा काम अंजाम देना जिसकी वजह से मुकल्लफ के लिए पानी की तहारत एक तवील अरसे के लिए मुतअज़्ज़िर हो जाए और उसका वजीफा एक तवील अरसे तक तयम्मुम बन जाए, इसमें इश्काल है, एहतियात वाजिब की बिना पर ऐसा करना जायज नहीं है। यानी इस तरह की कोई चीज ना हो कि वो उसका जिस्म का पार्ट नहीं बन रहा है, उसमें कोई नशोनिमा नहीं हो रही है बल्कि वो चिपका दिया गया है वैसे ही, तो इसमें ना गुसल सही होगा तवील अरसे के लिए और मसा भी उसके ऊपर सही नहीं होगा, तो फिर ऐसी चीज से एहतियात वाजिब की बना पर यानी एतराज करना पड़ेगा। नामहरम के सामने जूड़ा बनाकर आने का क्या हुक्म है? नामहरम के सामने जूड़ा बनाकर आना, देखिए इसमें यह है कि अगर एक तो यह कि मामूली से जूड़ा जो बिल्कुल जो आपकी गर्दन वाली साइड पे पीछे की तरफ होता है तो उसमें तो जाहिर है बाहिजाब भी है, हल्का सा एक उभार सा महसूस हो रहा होता है उसके अंदर, लेकिन वो आमतौर पर जीनत में शुमार नहीं होता है। यानी इसका असल हुक्म यह है कि अगर जूड़ा बनाना जीनत में शुमार हो रहा है, बहुत सी खवातीन हिजाबी के अंदर बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट एक अपना एक सर के ऊपर, एक होता है सर के ऊपर और एक होता है समझे वो गुद्दी वाली जगह के ऊपर, तो जो पीछे गर्दन वाली तरफ गर्दन के पिछले हिस्से की तरफ अगर होता है तो आमतौर पर उसके अंदर ये भी अब आपके अपने ऊपर है कि आप देखेंगे जीनत में शुमार हो रहा है या नहीं हो रहा, लेकिन बहरहाल शायद वो जीनत में इतना शुमार नहीं होता। आमतौर पर खवातीन ही अपने बालों को समेट के जो उसका एक छोटा सा एक जूड़ा पीछे बना लेती हैं, तो वो नामहरम अगर उसमें हिजाब है और मामूली सा भी वो जाहिर हो रहा है तो बहरहाल वो जीनत में नहीं आता, लेकिन वो जो कोहान की तरह से एक ऊपर ऊंट के वो सर के ऊपर जो होता है और हर आदमी आता जाता गुजरता हुआ देखता हुआ, यानी उसकी तवज्जो जज्ब होने का सबब बन रहा है नामहरमों की, तो फिर उसमें एहतियात करनी पड़ेगी। अभी जीनत में शुमार होने लगा है क्योंकि आगा सिस्तानी सिर्फ एक दो चीजों को सिर्फ कहते हैं कि जो कि जीनत में अगर शुमार हो भी रही हो
तब भी उनको पहनने की उन्होंने इजाजत दी है, जिसमें से एक वही ब्रेसलेट वगैरह है या चूड़ियां को कहते हैं या हाथ की अंगूठी को। लेकिन इसके अलावा जो और जीनतें हैं, और उर्फ औरतों का भी उर्फ जीनत शुमार करता है, और उसमें असल जज आप ही हैं, यानी आप खुद फैसला करेंगे कि ये यानी खुदा और आपके दरमियान मामला है कि अगर ये कि इस चीज जीनत में आ रही है या नहीं आ रही। अगर जीनत में आ रही है तो उससे एतराज करना पड़ेगा, और उसको छुपाएंगे भी तो वो तो कोहान है, उसको कैसे छुपाएंगे। तो उसमें फिर यही करना पड़ेगा कि वो नामहरमों के सामने वो जीनत वाला जूड़ा पहनकर ना आए। अच्छा, अब एक चीज यहां पर इख्तितामी तौर पर एक चीज बयान कर दी जाए। आमतौर पर इसी सिलसिले में ही होता है कि करबला में सैदानियां सर के बाल खोलकर खेमों से बाहर आई थी क्या? क्योंकि एक बाज रिवायात में या ज़ियारात में इसका तस्करा है, तो लोग आमतौर पर सवाल पूछते हैं कि ऐसा कैसे है। तो आयतुल्ला सैयद मोहम्मद सादिक रूहानी, जिनका अभी थोड़े ही दिन पहले जिनका इंतकाल हुआ है, उनसे उनकी किताब कुर्बानुश शहादा, जिसका उर्दू तर्जुमा भी हो चुका है, उनके इस्तफ्तात की किताब, उसमें उनके सवाल पूछा गया, क्या शहादत इमाम हुसैन के बाद मुखदरात इसमत नंगे सर खयाम से बाहर आई थी? जबकि कुछ हजरात कहते हैं कि बीबियों के खुले सर बाहर आने की रिवायत सही तरीके से मरवी नहीं है, इस पर आप अपनी राय का इजहार फरमाएं। तो उन्होंने जवाब दिया, कौल मजकूर बिल्कुल दुरुस्त है, इसमें शक नहीं है, क्योंकि अहले बैत ताहिरीन की खवातीन का मुकाम इससे कहीं आला और अरफा है कि वह नामहरमों के सामने सर के बाल खोल कर आए। लेकिन ज़ियारत नाहिया के जो जुमले हैं, नाशिरात शहूर, यानी बीबियां बाल खोले बाहर आई, तो इससे तो ये बात पता चलती कि ये तो बात गलत थी कि उन बाल नहीं खोले थे उन्होंने। तो उन्होंने कहा कि फिर ये हो सकता है, बहुत करीने कयास ये है कि बीबियों के बाल खुले हुए हों लेकिन उन पर पर्दा हो, क्योंकि उनमें आमतौर पर ये होता है कि यानी बाल खुले हुए लेकिन ऊपर एक ओढ़नी सी अगर उन्होंने ली हुई है, तो इसमें मुखदरात इस्मत के गमो अंदो की शिद्दत को बयान किया गया है। या आयतुल्ला सिस्तानी से भी ये सवाल पूछा गया था, तो उन्होंने कहा था कि वो बाल खोलकर बाहर आई थी, लेकिन वो खेमों के दरमियान वाली जगह थी और उसमें किसी नामहरम की निगाह उस पर नहीं पड़ी थी, यानी उसमें ये नहीं कि वो बाल खोलकर माजल्ला जो है वो लश्करों की तरफ आ गई थी, बल्कि बाज जगहों पे उलमा का मैंने सुना है जिक्र कि हजरत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलातु वस्सलाम, उन्होंने खेमों की तरतीब इस तरह से रखी थी कि जहां मुखदरात इस्मत तहारत की खेमे थे इन खवातीन के, यानी उसमें जैसे आमने सामने वो लगाए गए थे कि अगर वो खेमों से निकलकर बाहर के एरिया में भी आए तो कहीं से भी नामहरमों की निगाह उनके ऊपर ना पड़े। तो वो अगर उनका खेमों से बाहर आने के मायने ये नहीं थे कि वो लश्करों के सामने आ गई थी, बल्कि खेमों से बाहर निकल के आने के बावजूद भी चाहे उनके अगर बाल खुले हुए भी हों तब भी उनकी बेहिजाबी नहीं हुई थी। और ये बहुत सारे उलमा ने 6-7 उलमा हैं जिन्होंने तकरीबन इसी किस्म की बात कही है। अच्छा, इसी तरीके से जो जब शाम का सफर हुआ था और उसमें जो कहा जाता है कि सैदानियों के सरों के बालों की क्या बेहिजाबी हुई थी, तो इसमें भी उलमा ने आयतुल्ला मजाहिरी हैं, आयतुल्ला बहुत सारे हमारे महाराज हैं, उनसे भी सवाल पूछा गया। तो उन्होंने कहा कि असल में अरबों के अंदर जिस तरह हमारे यहाँ होता है कि वसन किसी औरत का स्कार्फ उतार लिया जाए माजल्ला या चादर तो अंदर से उसके बाल जाहिर हो जाते हैं, लेकिन उस अरबों में इस तरह का पर्दा नहीं होता था, एक मकना सा सर पे होता था, ऊपर से चादर अलग से डाली जाती थी। तो जब चादरें खींची गई थी तो चादरें उतरी थी लेकिन उनके सर का हिजाब बाकी रहा था। अलबत्ता बाज इंडिया वगैरह के हमारे कुछ उलमा या जाकिरीन वगैरह वो कहते हैं कि नहीं, ये बतौर जुल्म जो है, बहरहाल तो इसको बयान किया जाता है कि सरों से चादरें खींची गई थी, तो चादरों खींचने के मायने ये नहीं थे कि उनके बाल भी जाहिर हुए थे। और आयतुल्ला मजाहिरी ने तो ये बात अलग से भी कही है कि इमाम सज्जाद जो थे वो उनके इज्जत और वक़ार के भी मुहाफिज थे, यानी मुमकिन नहीं है कि इमाम के सामने ऐसा अमल हुआ हो। तो बहरहाल ये एक बड़ी क़यामत खेज एक बात हो जाती, तो उनके सरों के बालों की जो है वो बेहिजाबी नहीं हुई थी अक्सर उलमा का, लेकिन कुछ हैं जो कि कहते हैं कि बतौर जुल्म अगर ये ऐसा हो भी जाए तो उसमें कोई माने वाली बात नहीं। तो बहरहाल यानी अगर रिवायत में इस तरह से आया है तो उसको मानने में भी कोई रुकावट नहीं है कि ये चीज़ बतौर जुल्म उनके साथ ऐसी की गई थी, लेकिन उलमा में इस सिलसिले में काफ़ी चीज़ें मौजूद हैं। तो बहरहाल अब यहाँ पर हमारी गुफ्तगू अभी एक यानी समझे तीसरा पार्ट आज इसका अभी हमने मुकम्मल किया है,
और इंशाल्लाह अगली जो नशिस्त होगी उसमें इसका एक आखिरी और चौथा पार्ट जो है नामहरम, अभी भी नामहरम के लिहाज से यानी सरों सर के बाल के एतबार से अभी भी एक हिस्सा मौजूद है। तो आपने देखा कि फिक्र इस्लामी हमारी कितनी ज्यादा यानी कितनी वसी है, किस तरह से एक एक चीज के ऊपर उसका हुक्म मौजूद है, और हमारे मराजे कितनी दिक्कत के साथ टूटे हुए बालों का मसला और एक एक चीज की इतनी बारीकी, विग का और ट्रांसप्लांट और इम्प्लांट और हर चीज के ऊपर उनके इस्तफतात और फतावे यानी हुक्म शरीयत उन तमाम असूलों कवायद की रोशनी में वो निकाल कर हमें प्रोवाइड करते हैं कि हम अपनी जिंदगी को सही इस्लामी असूलों के मुताबिक गुजार सकें। उसमें भी अगर हम सिर्फ मालूम चलने के बावजूद भी उसकी पाबंदी ना करें तो कितनी बदकिस्मती की बात होगी कि हम अपनी जिंदगी को ऐन इस्लामी तालीमात के मुताबिक ना गुजारें। इंशाल्लाह चौथी और इस सिलसिले की यानी बालों के सिलसिले के जो फिक्र अहकाम उस पर एक अगली नशिस्त अगली बार एक और होगी, और शायद उसमें औरत की आवाज के हिजाब का भी एक मसला हम अलग से एक पार्ट के तौर पर उसमें डिस्कस करेंगे। उसमें वो तमाम चीजें भी आ जाएंगी कि आमतौर पर औरतें जो सोशल मीडिया पे मसलन अगर नोहे पढ़ रही हैं या मजलिसें पढ़ रही हैं या मरसिये पढ़ रही हैं, नाते पढ़ रही हैं, नोहे पढ़ रही हैं, तो क्या उसकी भी इजाज़त है या नहीं, अगर इजाज़त है तो क्या शराइत है, ये इंशाल्लाह हमारी अगली गुफ्तगू का उनवान होगा। वसल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन। दुरूद भेजिए।